आज मैं लेके आई हूँ जादुई काढ़ा। इसे पीते ही दोस्तों पुराने से पुरानी खांसी ठीक हो जाती है। फेफड़ों में जमा हुआ पीला बलगम वो भी निकल आता है और सिर में दर्द, गले में दर्द ये भी ठीक हो जाता है। और इसे बनाना बहुत आसान है दोस्तों। यहाँ पे मैंने बर्तन को गर्म कर लिया है, 1 गिलास पानी डाल दिया है। मैंने यहाँ पे 7 से 8 काली मिर्च ली है, 3 इलायची ली है, 3 लौंग लिए हैं, 1 इंच अदरक का टुकड़ा लिया है। अब मैं इन्हें अच्छे से कूट लूँगी। इधर हमारे पानी में उबाल भी आ गया है। अब मैं इसे डाल दूँगी। यहाँ पे मैंने 4 से 5 तुलसी के पत्ते लिए हैं, इसे मैंने धो के डाल दिया है। यहाँ पे मैंने 3 तेज पत्ता लिया है, इसे भी धो के डाल दिया है। यहाँ पे मैंने 1 छोटा टुकड़ा गुड़ का लिया है, इसे मैं चाकू की मदद से काट के डाल दूँगी। आप चाहे तो इसमें चीनी भी यूज़ कर सकते हैं या फिर शहद भी यूज़ कर सकते हैं। शहद आप सबसे एंड में डालिएगा अगर यूज़ कर रहे हैं तो। अब इसमें उबाल आने लगा है। अब आप देख सकते हैं ये मैक्सिमम 10 मिनट ये पक चुका है। इसकी क्वांटिटी हाफ़ हो चुकी है। इसमें मैंने 1 चुटकी काला नमक डाल दिया है और 7 से 8 ड्रॉप नींबू का रस डाल दिया है। अब मैं इसे छान लूँगी। ये गुणवत्ता से भरपूर है और मज़े की बात तो ये है, इसे बच्चे से लेकर के बड़े तक सभी पी सकते हैं। इसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। तो आप दोस्तों ट्राई ज़रूर कीजिएगा और मेरी वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक सब्सक्राइब करें। तब तक के मिलते हैं एक नए वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।